शुभ नाम आपका? मनोहर सिंह। अच्छा अच्छा, आपको क्या तकलीफ थी? खांसी कितने टाइम से? हो गया लगभग 14-15 साल। 14-15 साल से खांसी की? हाँ, तो इसका कोई इलाज वगैरह करवाया होगा? बहुत करवाया। बहुत करवाया। हाँ। तो कोई आराम वगैरह मिला कि नहीं मिला? नहीं मिला। नहीं मिला। हाँ, तो फिर आपको ये कौन सा प्रोडक्ट से आपको रिजल्ट मिला? ये ली। ये ली। अच्छा, ये कफ नील सिरप लिया हाँ। आपको। चलो, तो आपको इससे कैसे आराम मिला, मतलब कितना का आराम मिला? 5 दिन में। अच्छा, 5 दिन में, मतलब 15 हाँ। साल से बाजार में इलाज करवा हाँ। रहे, कोई आराम नहीं मिला और इसको 5 दिन में आपको रिजल्ट मिल गया। रिजल्ट मिला। बहुत अच्छा लगा। बहुत अच्छा। और आगे भी आपने लोगों को इसका दिया प्रोडक्ट? हाँ, दे रहे। दे रहे। बहुत अच्छा रिजल्ट है। हाँ। आगे भी लोगों को देंगे? और देंगे। चालू बिल्कुल। ही है अभी। चलो चलो, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया।